जैसे बाढ़ के बाद सूखा होता है, जैसे बाढ़ के बाद सूखा होता है, पुराना जीजा ही बाद में फूफा होता है। जैसे बाढ़ के बाद सूखा होता है, सावधान, आप कैमरे की नजर में हैं। किसी प्रत्याशी ने कई अक्षर पर एक स्टिकर लगाया, जुमला चटपटा बनाया, लोग बड़े चाव से पढ़ रहे थे। सावधान, आप मरे की नजर में हैं। सावधान, आप मरे की नजर में हैं। सावधान, आप मरे की नजर में हैं। तो आप लगातार बहुत बढ़िया बढ़िया कवियों की सुंदर सुंदर अच्छी रचनाएं सुन रहे हैं। और आइए, इसी कड़ी में मैं एक बहुत प्यारे से कवि को बुलाता हूँ, जिसके आने से खूबसूरत हो जाता है सारा परिवेश। एक ऐसा कवि जिसका नाम है अमलेश। भाई अमलेश कुमार अमल को आमंत्रित करिए, जोरदार तालियों से उन्हें बुलाइए मंच पर। के प्रशस्ति स्टूडियो के सितारे जगमगाते रहें, प्रशस्ति स्टूडियो के सितारे जगमगाते रहें, सारे कवि यहाँ आकर के अपनी महफिल जमाते रहें। प्रशस्ति स्टूडियो के सितारे जगमगाते रहें, सारे कवि यहाँ आकर अपनी महफिल जमाते रहें। सुनकर श्रोता मुस्कराएं और जोरों से ताली बजाते रहें, और जोरों से ताली बजाते रहें। और मैं शुरू करना चाहूँगा कि पहले कच्चे घरों में पक्के लोग रहते थे। पहले कच्चे घरों में पक्के लोग रहते थे, अब पक्के घरों में कच्चे लोग रहते हैं। अब पक्के घरों में कच्चे लोग रहते हैं। मैं ही नहीं, आज के हालात कहते हैं, मैं ही नहीं, आज के हालात ये कहते हैं, संवेदनाएं शून्य हो गई हैं, क्योंकि बंटवारे में बूढ़े माँ बाप रहते हैं, क्योंकि बंटवारे में बूढ़े माँ बाप रहते हैं। मित्रों, कभी भी पीड़ा से गुजरता है, तो अब मैं हास्य व्यंग की ओर चलता हूं और आपको हंसाने और गुनगुनाने की बात करता हूं कि मेरी पत्नी अक्सर डाई से बाल रंगवाती है, मेरी पत्नी अक्सर डाई से बाल रंगवाती है, कजरारे कजरारे नैनों से मुझको डराती है। सोचता हूं मैं भी अपनी जवानी मंगवा लूं, क्यों ना अपने बाल रंगवा लूं, लेकिन मेरी दिल की मजबूरी है, लेकिन मेरे दिल की मजबूरी है। कहती है घर में एक बुजुर्ग का रहना ज़रूरी है, कहती है घर में एक बुजुर्ग का रहना ज़रूरी है, घर में एक बुजुर्ग का रहना ज़रूरी है। और मैं कुछ रेशमी रिश्तों की बात करता हूँ। जैसे बाढ़ के बाद सूखा होता है, जैसे बाढ़ के बाद सूखा होता है, पुराना जीजा ही बाद में फूफा होता है। जैसे बाढ़ के बाद सूखा होता है, पुराना जीजा बाद में फूफा होता है। उसकी नाकदरी फिर इस कदर होती है, जैसे कोने में पड़ा हुआ टूटा सोफा होता है, जैसे कोने में पड़ा हुआ टूटा सोफा होता है। और दद्दा, मैं एक बड़े घोटाले की बात करता हूँ, जिस पर किसी की नज़र नहीं गई। मैं घोटाला आपको सुनाना चाहूँगा कि अब तो एक नया अभियान चलाया जाए, अब तो एक नया अभियान चलाया जाए, घर घर में लोगों को जाकर बताया जाए, घर घर में लोगों को जाकर बताया जाए, मूछ घोटाला बड़ा घोटाला है, मूछ घोटाला बड़ा घोटाला है, ये काला धन है वापस लाया जाए, ये काला धन है वापस लाया जाए, ये काला धन है वापस लाया जाए। मैं बात कहता सीधी साधी नहीं हाफ है, मैं बात कहता सीधी साधी नहीं हाफ है, होना चाहिए इसका भी इंसाफ है। मैं बात कहता सीधी साधी नहीं हाफ है, होना चाहिए इसका भी इंसाफ है, होना चाहिए इसका भी इंसाफ है। उसके लिए तो और भी मुश्किल जिसका जीवित बाप है, उसके लिए भी और मुश्किल जिसका जीवित बाप है। क्यों ना होठों पर मूँछों का भार उठाया जाए, क्यों ना होठों पर मूंछों का भार उठाया जाए। ये काला धन है इसको वापस लाया जाए, ये काला धन है इसको वापस लाया जाए। और ददा, मैं एक रचना पढ़ रहा हूँ जिसका शीर्षक है जीन्स और पैजामा, जीन्स और पैजामा। ना फुल स्टॉप ना इन्वर्टेड कामा, ना फुल स्टॉप ना इन्वर्टेड कामा, एक बार जीन्स से बोला पैजामा। ना फुल स्टॉप ना इन्वर्टेड कामा, एक बाहर जीन्स से बोला पैजामा, सुनरी जींस जरा औकात में रहे, सुनरी जींस जरा औकात में रहे, मर्यादा की धूप छांव मर्यादा से सह, मर्यादा की धूप छांव मर्यादा से सह। इतना सुनते ही जींस मुस्कुराने लगी, इतना सुनते ही जींस मुस्कुराने लगी, इलू इलू कहकर, इलू इलू कहकर पैजामे को रिझाने लगी, इलू इलू कहकर पैजामे को रिझाने लगी। पैजामा बोला अपने रिश्ते खोला, पैजामा बोला अपने रिश्ते खोला। सुन, मेरा रिश्ता हर किसी ने थामा है, मेरा रिश्ता हर किसी ने थामा है, चाहे पहने भतीजा चाहे पहले मामा है। मेरा रिश्ता मेरा दामन हर किसी ने थामा है, चाहे पहने भतीजा चाहे पहने मामा है। इतने में दर्जी ने कैंची चला दी, इतने में दर्जी ने कैंची चला दी, औकात एक पल में दोनों की बता दी। इतने में दर्जी ने कैंची चला दी, औकात एक पल में दोनों की बता दी, औकात एक पल में दोनों की बता दी। पावदान बनी जींस पर्दा बना पैजामा, पावदान बनी जींस पर्दा बना पैजामा। खत्म हो गया ड्रामा, ये जिंदगी है इसकी कसौटी पर कसना है। कपड़ा चाहे जितना मोटा हो एक ना एक दिन कैंची से कटना है, कपड़ा चाहे जितना मोटा हो एक ना एक दिन कैंची से कटना है। आइए मैं चुनाव की 4 लाइनें देता हूँ कि इस बार चुनाव में बैनर पोस्टर की आ गई बाढ़, इस बार चुनाव में बैनर पोस्टर की आ गई बाढ़। ना पेड़ पौधे बचा नहीं झाड़, ना पेड़ पौधे बचा नहीं झाड़। प्रत्येक प्रत्याशी एक दूसरे की गलती ताड़ रहे थे, हर वाक्य की परिभाषा बिगाड़ रहे थे। एक चौराहे पर लिखा था, सावधान आप कैमरे की नजर में हैं, सावधान आप कैमरे की नज़र में हैं। किसी प्रत्याशी ने कई अक्षर पर एक स्टिकर लगाया, जुमला चटपटा बनाया, लोग बड़े चाव से पढ़ रहे थे, सावधान आप मरे की नज़र में हैं, सावधान आप मरे की नज़र में हैं, सावधान आप मरे की नज़र में हैं। और मेरा मन है कि चलते चलते एक 2 पैरोडी पढ़ देता हूँ कि प्रेम जब गली में बड़ा घर बनाएंगे, उनके पड़ोसी फौरन थाने चले जाएंगे। प्रेम जब गली में हो, प्रेम जब गली में बड़ा घर बनाएंगे, उनके पड़ोसी फौरन थाने चले जाएंगे। दोनों में जम कर झगड़ा होगा, छोटा नहीं बड़ा तगड़ा होगा, छोटा नहीं बड़ा तगड़ा होगा। अपने अपने बस में नहीं तो रगड़ा होगा, दोनों में जम कर झगड़ा होगा, छोटा नहीं बड़ा तगड़ा होगा। और आप सबकी तालियां चाहूँगा, इसमें आप रिदम दीजिएगा कि जीले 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 ये जिंदगानी, ये दुनिया तो आनी जानी। जीले जीले ये जिंदगानी, ये दुनिया तो आनी जानी। सबकी है यहीं पर कहानी, सबकी है यहीं पर कहानी। जीले जीले, हाँ जीले जीले ये जिंदगानी, ये दुनिया तो आनी जानी। क्यों? हंस के जियो तो लगे ये फूलों जैसी, हंस के जियो तो लगे ये फूलों जैसी, दुख में रहे हो तो लगे ये कांटों जैसी, दुख में रहो तो लगे ये कांटों जैसी। रिश्ते नाते सब बेईमानी, जीले जीले ये जिंदगानी। और कवियों के लिए, कवि क्या करता है, सबको हंसाता है लेकिन उसका कोई दर्द नहीं समझता। तो 4 लाइन कवियों के लिए चलते चलते के अशकों से कविता चुराना होता है, अशकों से कविता चुराना पड़ता है, कवियों को भी भाव छुपाना पड़ता है, अशकों से कविता चुराना पड़ता है, कवियों को भी भाव छुपाना पड़ता है। जकड़न अकड़न नफरत से नहीं वो डरता है, कवियों को भी भाव छुपाना पड़ता है। क्यों? आँख के मोती हृदय में खूब बोता है, आँख के मोती हृदय में खूब बोता है, फिर भरी बरसात में पुरजोर रोता है। आँख के मोती हृदय में खूब बोता है, फिर भरी बरसात में पुरजोर रोता है, कि भूल अपना गम सबको हंसाना पड़ता है, भूल अपना गम सबको हंसाना पड़ता है, कवियों को भी भाव छुपाना पड़ता है।